दोस्तों, इतनी सारी गाड़ी में से तो पहचान ही नहीं पाऊंगा कि कौन सा गाड़ी चोर चोरी करके ले जा रहा है। लेकिन चलो देखते हैं हम पहचान पाते हैं कि नहीं। चोरी करके ले जा रहा है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान। सच में ये गाड़ी थी, इसका तो पापड़ बन गया।